अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं निज़ाम टीवी और मैं हूँ सवाद नान। शेयर करते हैं एक अहम खबर। रेलवे पुलिस ने जालसाजी और धोखाधड़ी से भर्ती होने की कोशिश करने वाले 4 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान अली रजा और हसनैन अली ने रेलवे पुलिस के फिजिकल टेस्ट में शामिल होने के लिए जाली रोल नंबर स्लिप्स तैयार की, जबकि ज़ुहैब असल उम्मीदवार की जगह दौड़ में शामिल होने और अदील ने दरखास्त फॉर्म पर गलत मालूमात फराहम की। ड्यूटी पर मौजूद रेलवे पुलिस के मुलाजमीन ने कंप्यूटर और रिकॉर्ड रजिस्टर चेक किया तो फराहम करदा मालूमात गलत निकली। 4 में से 2 मुल्जिमान ने जाली रोल नंबर स्लिप्स तैयार करने का एतराफ भी किया। मुल्जिमान हसनैन अली और अली रजा को गिरफ्तार करके थाना रेलवे पुलिस लाहौर में मुकदमा दर्ज कर दिया गया, जबकि मुल्जिमान ज़ुहैब और अदील से तफ्तीश का अमल जारी है। मुल्जिम ज़ुहैब ने असल उम्मीदवार वकार अब्बास की जगह दौड़ लगाने के लिए हाजिर होने का एतराफ भी किया, जिनके खिलाफ कसूरवार होने पर बाज़ाब्ता तौर पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। What does it take to dream, to aspire, to be better every day? It takes vision to pave the way for a better future. It takes discipline to create synergy. And it takes courage to step into the light.